कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी हमने फाइंड की 1 माइनस T2 बाय T1, और साथ में ये भी फाइंड किया कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी 1 नहीं हो सकती, क्योंकि T2 और T1 फाइनाइट वैल्यूज हैं, इनका कुछ ना कुछ रेशियो जरूर होगा जिसे आपको सबट्रैक्ट करना पड़ेगा 1 में से। इसलिए एफिशिएंसी कभी भी 1 या 100% पॉसिबल नहीं है। समझे बात? कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी लेस देन 1 ही होनी हमेशा, 100% कभी नहीं होनी। अब ये कार्नोट थ्योरम क्या है, ध्यान से समझिएगा। कार्नोट हीट इंजन एक हाइपोथेटिकल इंजन है, वो प्रैक्टिकल इंजन नहीं है। आप चाहें कि मैं अपने घर में ऐसा एक चीज़ बना करके, जैसा हमने पढ़ा है, अपने घर का पंप चला लूँ या कुछ और काम कर लूँ या हीट एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट कर लूँ, नहीं हो पाएगा। वो सिर्फ एक हाइपोथेटिकल इंजन है। उस हाइपोथेटिकल की एफिशिएंसी भी 1 नहीं है, 100% से कम है। कार्नोट थ्योरम कहता है क्या कि किसी भी प्रैक्टिकल रियल इंजन की एफिशिएंसी कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी के बराबर नहीं हो सकती, इससे कम ही होगी। फिर समझिए, खुद कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी लेस देन 1 है, और जो रियल इंजन है, कार्नोट हीट इंजन है तो सिर्फ एक थ्योरेटिकल इंजन है, जो रियल इंजन है, प्रैक्टिकल इंजन है, उसकी एफिशिएंसी कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी से भी कम होना है, और भी कम होनी इसकी एफिशिएंसी। समझे बात? कार्नोट थ्योरम क्या है कि अगर आपके पास एक रियल इंजन है जिसमें सोर्स का टेम्परेचर T1, सिंक का टेम्परेचर T2, यानी वही टेम्परेचर रेंज आपने मेंटेन करी जो कार्नोट थ्योरम में कार्नोट हीट इंजन की आपने मेंटेन की थी, तो भी अब आपके इस रियल इंजन, प्रैक्टिकल इंजन की एफिशिएंसी कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी से कम हो जाएगी, जबकि कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी खुद 100% से कम है। ये रियल वाले इंजन की कार्नोट से भी कम हो जाएगी। ठीक है, लिखते हैं इसे थ्योरम को। थ्योरम लिखते हैं, एनी रियल इंजन और प्रैक्टिकल इंजन, बल्कि लिखो नो एनी रियल इंजन और प्रैक्टिकल इंजन working between given range of temperature T1 and T2, that of source and sink, comma, can have efficiency more than that of Carnot engine. ओके, बात समझ आई यहाँ तक? अब इस कार्नोट हीट इंजन से, कार्नोट थ्योरम से एक और रिजल्ट निकल कर आया। एक रिजल्ट तो पहले हमने क्या देखा था कि एफिशिएंसी 1 नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि सोर्स का टेम्परेचर इन्फिनिटी या सिंक का टेम्परेचर एब्सोल्यूट 0 पॉसिबल नहीं है, तो फिर एफिशिएंसी 1 नहीं होगी, 100% नहीं होगी, इससे कम ही रहेगी। एक रिजल्ट क्या निकला था, कार्नोट थ्योरम की, कार्नोट हीट इंजन की एफिशिएंसी में सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर आ रहे हैं, सोर्स और सिंक के टेम्परेचर। एफिशिएंसी केवल किस पर डिपेंड करती है? टेम्परेचर ऑफ सोर्स एंड टेम्परेचर ऑफ सिंक। जितना ज्यादा डिफरेंस होगा इन दोनों के टेम्परेचर में, एफिशिएंसी उतनी हाई होगी। समझ रहे हो? ध्यान से देखो, आपका एफिशिएंसी का फॉर्मूला कितना? 1 माइनस T2 बाई T1। T2 जितना छोटा होगा और T1 जितना बड़ा होगा, T2 बाई T1 का रेशियो उतना ही छोटा आएगा, तो आपको 1 में से कम सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। समझ रही बात? पहली बात तो सिंक और सोर्स के बीच एक टेम्परेचर डिफरेंस मेंटेन करना ही है। अगर बाय द वे दोनों का टेम्परेचर सेम हो जाए, जितना T1 है उतना ही T2 हो जाए, जितना T2 है उतना ही T1 हो जाए, तो फिर क्या होगा? बता सकते हो एफिशिएंसी का क्या होगा? एफिशिएंसी की वॉट लग जाएगी, सत्यानाश हो जाएगा, 0 हो जाएगी एफिशिएंसी। आप देखिए ध्यान से, अगर इस फॉर्मूले में T2 की जगह भी T1 रख दो तो 1 माइनस 1, या T1 की जगह भी T2 रख दो तो 1 माइनस 1, एफिशिएंसी 0, और ये हो जाता है।
ये हो जाता है, कभी कभार हो जाता है, हालांकि अब तो नहीं होता। अब तो जो गाड़ियां हैं, कार है, ट्रक है, बस है, उनमें सब में ये सब अरेंजमेंट किया जाता है। लेकिन कहीं किसी पिक्चर में आपने देखा होगा हीरो हीरोइन एक जंगल से निकल रहे हैं और दूर एक पुराना खंडर है और खंडर के ठीक सामने जाकर उनकी गाड़ी बंद हो गई। हीरो उतरता है, बोनट खोलता है, अरे इसका तो पानी खत्म हो गया, रेडिएटर का पानी खत्म हो गया। तो रेडिएटर का पानी खत्म हो जाने से क्या हुआ? रेडिएटर इंजन का एक ऐसा अरेंजमेंट है जो इंजन को ठंडा करता रहता है। एक्चुअली रेडिएटर सिंक है। जो प्रैक्टिकल इंजन है, जो रियल इंजन है, वहां रेडिएटर का मतलब है सिंक। रेडिएटर सिंक की तरह काम करता है जो हीट को डेसिपेट कर देता है इंजन से लेकर। अगर ये सिंक डेसिपेट ना कर पाए हीट को, अपने अंदर रोक ले, तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा और जैसे ही इसका टेम्परेचर सोर्स के टेम्परेचर के इक्वल हुआ, एफिशिएंसी 0, इंजन ने काम करना बंद हो गया, गाड़ी रुक गई। भाई समझ नहीं बात? दोनों के बीच टेम्परेचर होना, टेम्परेचर का डिफरेंस होना जरूरी है। अगर किसी तरह वजह से सिंक का टेम्परेचर बढ़कर सोर्स के टेम्परेचर के इक्वल हो गया तो एफिशिएंसी 0 हो जाएगी। 0 होने का मतलब इंजन काम ही करना बंद कर देगा। दूसरा रिजल्ट क्या निकलता है इससे कि जितना बड़ा डिफरेंस होगा इनके बीच उतना ही बढ़िया एफिशिएंसी आपको मिलेगी। सोर्स जितना ज्यादा गर्म होगा उतनी ज्यादा एफिशिएंसी, सिंक जितना ज्यादा ठंडा होगा उतनी ज्यादा उसकी एफिशिएंसी बढ़ती चली जाएगी। क्लियर हो इतनी बात? लिखें क्या इन पॉइंट्स को? लिख ले? लिख। चलिए हेडिंग डाल दीजिए आप, इंटरप्रिटेशन ऑफ एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट हीट इंजन। हम फर्स्ट पॉइंट तो वही लिख लेते हैं जो पहले भी लिखा है। क्या? नंबर 1 सबसे बड़ा रिजल्ट निकल कर आया, efficiency of heat engine depend only on the temperature of source and temperature of sink। नेक्स्ट पॉइंट फिर से वही लिख लेते हैं। इस पूरे फॉर्मूले में वर्किंग सब्सटेंस का कोई नाम नहीं आ रहा, तो हम क्या लिखेंगे? efficiency of heat engine does not depend upon the nature of working substance। for efficiency to be 1, either T1 equals infinity or T2 equals absolute 0 Kelvin, which can never be possible practically। Therefore, efficiency of heat engine can never be 1 or 100%। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, if T1 equals T2, efficiency is 0। that is the heat engine would not work at all। that is heat engine would not work at all। next point, larger the difference between T1 and T2, larger is the efficiency of heat engine। समझिए इसको, एक मोटे तौर पर हीट इंजन क्या काम करता है। हीट इंजन के 3 पार्ट हैं, बेसिकली 3 पार्ट हैं। एक है सोर्स ऑफ हीट एनर्जी, करेक्ट, और दूसरा क्या है? सिंक टू रिजेक्ट हीट एनर्जी। और बीच में क्या है? बीच में है वर्किंग सब्सटेंस। ये वर्किंग सब्सटेंस अल्टीमेटली हीट इंजन के लिए, हीट इंजन किस तरह से बनाता है वर्किंग सब्सटेंस? ये हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। कहां से एब्जॉर्ब करता है? ये हीट एनर्जी सोर्स से एब्जॉर्ब करता है और उस हीट एनर्जी को कहां दे देता है? सिंक को दे देता है ये हीट एनर्जी, करेक्ट। वर्किंग सब्सटेंस ने हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करी सोर्स से और दे दी कहां? सिंक को। और बस बीच रास्ते में
इस हीट का कुछ पार्ट कन्वर्ट कर देता है किसकी फॉर्म में? मैकेनिकल एनर्जी की फॉर्म में, काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में, पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में। ये एक्चुअल में वर्किंग है किसका? हीट इंजन का वर्किंग। एक मोटा सा वर्किंग है हीट इंजन का। वर्किंग सब्सटेंस ने सिंपली क्या काम करा? सोर्स से हीट ली, उसे पहुंचा दिया सिंक तक, और बीच रास्ते में उस हीट एनर्जी में से थोड़ी सी एनर्जी यूज कर कन्वर्ट कर दी मैकेनिकल एनर्जी में। जितनी एनर्जी इसने सोर्स से एब्जॉर्ब करी वो सारी की सारी सिंक तक नहीं पहुंचाई, उस एनर्जी का कुछ पार्ट कन्वर्ट कर दिया कहां? मैकेनिकल एनर्जी में। समझिए बात। अगर किसी कारण से ये सिंक यहां से हटा दिया जाए, सिंक यहां से हटा दिया जाए, सिंक हो ही ना, तो ध्यान दीजिए प्रोसेस रिवर्सिबल नहीं हो पाएगा। प्रोसेस रिवर्सिबल नहीं हो पाएगा मतलब हीट का फ्लो बनेगा ही नहीं, और जब आप हीट का फ्लो नहीं बनाएंगे तो फिर आपको क्या मैकेनिकल एनर्जी मिलेगी? मैकेनिकल एनर्जी भी नहीं मिल पाएगी। तो आपको सोर्स से हीट गेन करके कुछ ना कुछ उस हीट का हिस्सा सिंक को रिजेक्ट करना ही पड़ेगा, तभी आपका बीच में मैकेनिकल एनर्जी बन पाएगी। तो एक रिजल्ट यहां से निकल कर आता है क्या? कि सोर्स से हीट लेने के बाद सिंक को रिजेक्ट किए बिना आप वर्क ऑब्टेन नहीं कर सकते। सोर्स से हीट लेने के बाद उसे सिंक को रिजेक्ट करना ही पड़ेगा, तभी आपको बीच में मैकेनिकल एनर्जी मिल पाएगी। बिना सिंक के इस एनर्जी का फ्लो नहीं होगा। जब एनर्जी का फ्लो ही नहीं होगा तो आपको मैकेनिकल वर्क बीच में नहीं मिल पाएगा। क्यों? क्योंकि फिर प्रोसेस रिवर्सिबल नहीं रहेगा। प्रोसेस रिवर्सिबल नहीं रहेगा, ओपन कर्व बनेगा आपका, वर्क डन आप फाइंड ही नहीं कर सकते। नेट वर्क डन बाय गैस या नेट वर्क डन ऑन द गैस फाइंड ही नहीं कर सकते। नेट वर्क डन बाय गैस या नेट वर्क डन ऑन द गैस कभी तब पॉसिबल है जब आपका लूप बन जाए, क्लोज्ड लूप बन जाए। उसकी ट्रेसिंग अगर क्लॉकवाइज हो रही है तो वर्क डन बाय द गैस, एंटी क्लॉकवाइज ट्रेसिंग है तो वर्क डन द गैस। लेकिन अगर वो लूप ही ना पूरा हो, लूप ही ना पूरा हो, तो फिर आप वर्क डन बाय गैस या वर्क डन ऑन द गैस फाइंड ही नहीं कर सकते। मतलब ऐसा होगा ही नहीं कि आप सोर्स से हीट ले, सिंक तक कुछ भी ना पहुंचाएं, सारा अपनी जेब में रख ले, तो फिर क्या होगा? कुछ भी नहीं मिलेगा। लिखिए इस रिजल्ट को। इट इज इम्पॉसिबल टू कन्वर्ट हीट एनर्जी it is impossible to convert heat energy into mechanical energy without rejecting heat to the sink। ये आपका वर्किंग सब्सटेंस है। वर्किंग सब्सटेंस ने सोर्स से हीट गेन करी, उस हीट का ज्यादातर पार्ट, छोटा पार्ट नहीं बल्कि ज्यादातर पार्ट ये सिंक को रिजेक्ट कर देता है, और एक स्मॉल अमाउंट ऑफ एनर्जी मैकेनिकल वर्क की फॉर्म में मिल जाती है। हीट का कन्वर्ट होता है मैकेनिकल एनर्जी की फॉर्म में। अगर हीट सोर्स से सिंक की तरफ नहीं चली तो बीच रास्ते में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। समझ आई बात? ये है हीट इंजन वर्किंग इन फॉरवर्ड डायरेक्शन। हीट का अपना एक नेचर है, हीट हाई टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ को फ्लो करती हमेशा। हीट कंटेंट कहां से, हीट एनर्जी कहां से कहां तक फ्लो करती है? बॉडी एट हाई टेम्परेचर टू द बॉडी एट लो टेम्परेचर पर। तो ये हीट इंजन फॉरवर्ड डायरेक्शन में काम कर रहा है, हीट के अपने नेचर के अकॉर्डिंग काम कर रहा है। जो हीट का नेचर है हाई टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ फ्लो करना, उसी फ्लो में इसने थोड़ी सी एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। करेक्ट? ध्यान से समझो, ये सोर्स एट हाई टेम्परेचर, ये सिंक एट लो टेम्परेचर। हीट का फ्लो सोर्स से सिंक की तरफ, हायर टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर पर, बीच में थोड़ा सा आपको मिल गया मैकेनिकल वर्क, इंजन अगर आपने यूज करा है। करेक्ट? समझिए बात? अब मेरे पास दो बॉडीज हैं, एक ये सिंक एट लोअर टेम्परेचर, सोर्स एट हायर टेम्परेचर।
और मैंने कोशिश करी कि सिंक की हीट को सोर्स की हीट तक पहुंचा दूं, सोर्स तक पहुंचाऊं। पॉसिबल है क्या ऐसा? क्या पॉसिबल है ऐसा? मतलब हीट एनर्जी को बॉडी एट लोअर टेम्परेचर से बॉडी एट हायर टेम्परेचर पर पहुंचा दिया जाए, तो क्या ऐसा हो सकता है? हीट का तो नेचर ही नहीं है ये, हीट का नेचर नहीं है ये। हीट का नेचर क्या है? पानी की धारा गंगा जी पहाड़ से निकलकर समुद्र में ही जाएंगी। अगर मैं जुगाड़ लगाऊं, यार आज पहाड़ बिल्कुल सूखे पड़े हैं, गंगा जी को समुद्र से वापस पहाड़ पे पहुंचा दूं, कैसे हो जाएगा भाई? वो तो नेचर ही नहीं है पानी के फ्लो का, वो नेचर ही नहीं है। उसको तो हाई एल्टीट्यूड से लो एल्टीट्यूड, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ही फ्लो करना है। लेकिन हम ह्यूमंस को नेचर ने कुछ एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन दी है। आप एक पंप यूज करके पानी को नीचे से अपने ऊपर छत पे टंकी पे पहुंचा देते हो, लोअर लेवल से हायर लेवल पर पहुंचा देते हो। आपके पास दो पॉट है, दो वेसल है, दोनों को आपने जोड़ा हुआ है एक पाइप से। एक में वाटर लेवल हाई है, दूसरे में वाटर लेवल लो है, तो अपने आप ये कहां से कहां फ्लो होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि लोअर लेवल से हायर लेवल की तरफ पहुंच जाए, तो बीच में आपको क्या लगाना होता है? पंप। अब ये पंप क्या काम करता है? इसके अपने नेचुरल नेचर के अगेंस्ट काम करता है, लोअर लेवल से हाई लेवल के ऊपर पहुंचा देगा। लेकिन बेटा बच्चे, ये काम फ्री में नहीं होगा। नेचर ने हमें कहा कि देख, दिमाग तो दे दिया मैंने, मगर पैसे खर्च करने पड़ेंगे। नेचर साथ हमसे क्या कहती? बेटा जी काम तो तुम्हारा मैं बना दूंगा, मगर पैसे खर्च करने पड़ेंगे। पैसे क्या खर्च करने पड़ेंगे? आपको बिजली का बिल देना पड़ेगा, इलेक्ट्रिक एनर्जी खर्च होगी इसमें। रीजन क्या है? कि यहां लिक्विड लोअर लेवल पर है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी कम है। यहां हायर लेवल पर पहुंच गया, इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ा दी। एनर्जी फ्री में नहीं मिलती कहीं भी। नेचर के पास एनर्जी का ढेर है, ढेर सारा, मगर लगेंगे पैसे। ले लो चाहे कितनी, पैसे नहीं है। तो जब आप हायर लोअर एनर्जी से हायर एनर्जी पे कन्वर्ट कर रहे हैं इसको, तब आपको कुछ बीच में वर्क करना पड़ेगा इन सूटेबल फॉर्म। हमारे इस केस में वो सूटेबल फॉर्म क्या है? पंप। सूटेबल फॉर्म है इलेक्ट्रिक एनर्जी, वर्क जो कर रही है पंप के ऊपर। करेक्ट। अब बताओ आप मुझे, हीट को सिंक एट लोअर टेम्परेचर से सोर्स एट हायर टेम्परेचर पर पहुंचाया जा सकता है या नहीं? पहुंचाया जा सकता है या नहीं? हीट एनर्जी को सिंक एट लोअर टेम्परेचर से सोर्स एट लोअर टेम्परेचर, हीट को उसकी नेचर के अगेंस्ट फ्लो कराया जा सकता है? बिल्कुल कराया जा सकता है। पैसे लगेंगे, पैसे खर्च करने पड़ेंगे। और वही पैसे आप कहां खर्च करते हैं? अपने रेफ्रिजरेटर में और एसी में। आपके कमरे का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से कम है, तब भी आपका एसी आपके कमरे की हीट को खींचकर बाहर फेंक देता है, पैसे लगेंगे। फ्रिज के अंदर आपका टेम्परेचर कम है, बाहर के टेम्परेचर से कम है, आपने उसमें दूध रखा, सुबह कुल्फी तैयार हो गई, पैसे खर्च करने पड़ेंगे। उसने कुल्फी में से हीट निकाल करके कहां? बाहर फेंक दी। यह कहलाता है हीट इंजन वर्किंग इन रिवर्स डायरेक्शन। क्या कहेंगे इसे हम? हीट इंजन वर्किंग इन रिवर्स डायरेक्शन। तो हीट इंजन वर्किंग इन रिवर्स डायरेक्शन कैसे काम करेगा? आपके पास एक सोर्स एट हाई टेम्परेचर T1, ये हाई टेम्परेचर, और फिर आपका क्या है?
सिंक एट लो टेम्परेचर T2 और बीच में क्या है आपका वर्किंग सब्सटेंस। अब सिंक से हीट एब्जॉर्ब करी और कहां दे दी, सोर्स को दे दी, लोअर टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर को। यह काम करने के लिए आपको कुछ ना कुछ एनर्जी एक्सटर्नल सोर्स से खर्च करनी पड़ेगी। यह हो जाता है हीट इंजन वर्किंग इन रिवर्स डायरेक्शन। बिल्कुल सिंपल सी बात है, जब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में वर्क कर रहा है तो आपको एनर्जी मिल रही है, और आपको रिवर्स डायरेक्शन में काम कराना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, बाहर से एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। यही वो चीज है जिसका बिल आप देते हो। रेफ्रिजरेटर का जो अंदर का इंटीरियर है वो सिंक एट लोअर टेम्परेचर, रेफ्रिजरेटर का जो बाहर का हिस्सा एक्सटीरियर है वो सोर्स एट हाई टेम्परेचर। लेकिन फिर भी रेफ्रिजरेटर का मैकेनिज्म सिंक से हीट उठा करके, ठंडे वाली जगह से हीट उठा करके बाहर गर्म वाली जगह फेंक रहा है। उसके लिए आपको वर्क करना पड़ता है, एनर्जी खर्च करनी पड़ती है। कौन सी एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी आपको खर्च करनी पड़ती है। जब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा तो हीट एनर्जी का कन्वर्जन हो जाएगा मैकेनिकल एनर्जी में। ठीक है, अब एक सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं, देखते हैं कौन दे पाता है। जो इसका आंसर दे पाएगा उसने समझ लिया इस चीज को। बड़ी गर्मी हो रही थी, एसी है नहीं मेरे घर, तो अब मैं क्या करूं, कूलर से काम नहीं बन रहा, कूलर काम ही नहीं कर रहा, अगस्त का महीना चिपचिपी वाली गर्मी, एसी है नहीं। तो मुझे एक आइडिया आया, मैंने कहा वाइफ से, मैंने कहा शाहना एक काम करो, ये फ्रिज से खींच कर कमरे में ले लो, इसका आगे बैठ जाएंगे दरवाजा खोल के, कहाँ चलो, लेके हमने दोनों कमरे में खींच लिया अपने फ्रिज को। अब बैठ गए उसके आगे, हवा जा रहा है। कितनी देर तक आएगा वो, कुछ मिनट तक। फिर क्या होने वाला अल्टीमेटली बताइए आप, ओवरऑल गर्मी हो जाएगी, ओवरऑल और ज्यादा गर्मी हो जाएगी। रीजन कि जितनी हीट वो ले रहा है अंदर से उतनी हीट बाहर फेंक रहा है, उससे ज्यादा हीट बाहर फेंक रहा है, क्योंकि जो आपने वर्क किया इलेक्ट्रिक एनर्जी की फॉर्म में वो भी अल्टीमेटली हीट में कन्वर्ट हो गया। हीट एब्जॉर्ब फ्रॉम सिंक प्लस इलेक्ट्रिक एनर्जी दोनों मिलाकर के हीट की फॉर्म में इसने क्या दे दी, बाहर को दे दी। तो इसलिए कमरा फिर और भी ज्यादा गर्म हो जाएगा। हाँ, अगर मैं रेफ्रिजरेटर से ठंडा करना चाहता हूं तो मुझे कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि जो उसका सिंक वाला पार्ट है वो कमरे के बाहर रहे, दरवाजे में रखूं फिर मैं उसे। और ठीक यही आपको किया जाता है एसी में। उसमें सिंक आपका अंदर है कमरे के अंदर, और जो सोर्स एट हाई टेम्परेचर है वो आपको छत पे लगा देते हैं या बाहर लगा देते हैं। समझ आई? हेडिंग डालते हैं रेफ्रिजरेटर और हीट पंप। It is a heat engine working in reverse direction. It absorbs heat from sink at low temperature and reject it to the source at high temperature. For this process, some work from external source is to be done. The heat rejected to source is larger than the heat absorbed from the sink. अब जैसे हमने फाइंड किया था एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट हीट इंजन, वैसे यहां भी इसकी एफिशिएंसी फाइंड करते हैं। डेरिवेशन पूरी आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन यहां उसको एफिशिएंसी नहीं बोलते, उसे बोलते हैं कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का मतलब क्या है? आपने आइसक्रीम जमानी थी, आपके पास 2 फ्रिज हैं, आपने एक दिन एक फ्रिज में जमाई, आपको देने पड़े 2 यूनिट का बिल। अगले दिन आपने दूसरे फ्रिज में बनाई अगली बार, और फिर आपने उस पर देखा कि इस बार मीटर कम चला है, आपको 1 यूनिट का बिल देना पड़ा। काम दोनों ने एक सा करा,
लेकिन एक्सटर्नल सोर्स से एनर्जी किसने कम खर्च करी? दूसरे वाले ने। हम कहेंगे कि दूसरे वाले का कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस बढ़िया है, ये कम पी रहा है और ज्यादा दे रहा है। समझ रहे हो? 100% इसकी भी नहीं हो सकती कभी भी, 100% इसकी भी पॉसिबल नहीं है। 100% पॉसिबल का मतलब कि बाहर से कुछ भी वर्क ना करे और सिंक से सोर्स की तरफ चली जाए हीट, पॉसिबल ही नहीं है वो। लेकिन कम वर्क में जो ज्यादा हीट उठा करके सोर्स, सिंक से सोर्स को पहुंचा देगा, उसका परफॉर्मेंस बढ़िया है, उसका कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या है? बढ़िया है। और इसका एक फॉर्मूला होता है, इसका एक फॉर्मूला है, क्या है इसका फॉर्मूला? कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस COP इज इक्वल्स टू T2 बाय T1 माइनस T2। इसको हम ड्राइव नहीं करेंगे, यहां T2 क्या है बोलो? वही जो पहले था, टेम्परेचर ऑफ सिंक, और T1 क्या है? टेम्परेचर ऑफ सोर्स। करेक्ट। अब यहां इस फॉर्मूले में एक बात और क्लियर होती है, देखो ध्यान से। T2 T1 अपॉन में T1 माइनस T2 आ रहा है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, ध्यान से देखो, इन दोनों के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस जितना कम होगा, ये पूरी रेशियो उतनी ही बड़ी आ जाएगी, है ना? उल्टा काम कर रहा है ना ये भी। देखो हीट इंजन में सोर्स और सिंक के बीच का टेम्परेचर डिफरेंस जितना ज्यादा होगा उतना बढ़िया उसकी एफिशिएंसी होगी, ये उल्टा काम कर रहा है। तो यहां टेम्परेचर, सोर्स ऑफ सिंक टेम्परेचर के बीच में जितना कम डिफरेंस होगा उतना ही बढ़िया काम करेगा। मतलब अगर बाहर का टेम्परेचर 40 है और आपके रेफ्रिजरेटर का अंदर टेम्परेचर -10 है, तो टेम्परेचर डिफरेंस है 50। फिर आपने थोड़ा सा कुछ ऐसा करा, स्पीड कम कर दी। आप सबको पता है फ्रिज के अंदर भी आपकी स्पीड लगा होता है, आपने इसकी थोड़ी स्पीड कम कर दी, अब टेम्परेचर फ्रिज के अंदर का हो गया 0, बाहर का 40 है अभी। अब डिफरेंस कितना आया? अब ये कम बिजली खर्च करेगा, अब ये कम इलेक्ट्रिसिटी खर्च करेगा। टेम्परेचर डिफरेंस जितना कम होगा उतना ही कम इलेक्ट्रिसिटी में ज्यादा हीट को बाहर निकाल देगा। और यही रीजन है आपकी मम्मी को बार बार एक प्रोसेस करना पड़ता है अपने फ्रिज के साथ, जिसे बोलते हैं डिफ्रॉस्टेशन। जमी हुई इस बर्फ को उखाड़ना जरूरी है। जमी हुई जब बर्फ आप उखाड़ देंगे वहां से, तो टेम्परेचर, इंटीरियर का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, तो फिर अब वो कम इलेक्ट्रिसिटी में ज्यादा हीट अंदर से निकाल के बाहर लेके जाएगा। अगर वो बहुत मोटा मोटा बर्फ जमा हुआ है, फ्रिज को बहुत मेहनत करनी पड़ती है हीट अंदर से बाहर ले जाने के लिए, बहुत सारी एनर्जी से खर्च करनी पड़ती है। इसलिए टाइम टू टाइम क्या जरूरी है? टाइम टू टाइम डिफॉरेस्टेशन जरूरी है। आपने देखा भी होगा कुछ रेफ्रिजरेटर में एक इंडिकेटर लगा होता है, उस इंडिकेटर से ऊपर अगर बर्फ जम जाए, बर्फ की लेयर उससे इंडिकेटर से मोटी हो जाए, तो वो अपने आप बंद हो जाता है। और जब तक सारी बर्फ ना पिघल जाए वो ऑन ही नहीं होता। आप बटन दबाते रहो कितने ही, वो ऑन नहीं होता। शायद आपके किसी के साथ ऐसा नहीं हुआ हो, लेकिन हो जाता है, जाड़ों में हो जाता है। बहुत ज़्यादा बर्फ जम गई, बहुत मोटी मोटी बर्फ जम गई, फ्रिज अपने आप शट डाउन ले लेता है और तब तक ऑन नहीं होगा, चाहे फुल स्पीड पर कर दो या बीच का बटन उसका कितनी बार दबाते रहो आप, जब तक कि वो सारा बर्फ पिघल के बाहर ना हो जाए। ठीक है, लिखते हैं इसे हम। एक तो पहले ये वाला डायग्राम बना लीजिए, ये वाला डायग्राम। ये है क्या चीज? इसे हम बोलते हैं हीट पंप और रेफ्रिजरेटर। कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस of heat engine is a physical quantity, equivalent to efficiency of heat engine. It is given by COP equals T2 by T1 minus T2,
T2 upon T1 minus T2, ये here T2 temperature of sink, ये lower temperature है, T1 temperature of source, it is higher temperature. Clearly, smaller the difference between temperature of source and sink, smaller the difference of temperature between source and sink, larger is coefficient of performance. That's why a refrigerator need to be defrosted. That's why a refrigerator needs to be defrosted occasionally. Defrostation make the temperature of interior of refrigerator close to exterior temperature. Increasing coefficient of performance.